आज पूरी दुनिया कोरोना वायरस पर बात कर रही है। जिस भी न्यूज़ चैनल को खोलेंगे तो कोरोना के बारे में न्यूज़ आती है। और आपने तो सुना ही होगा कि इसके लक्षण सर्दी और खांसी हैं। तो अब आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आपको किसी भी तरह की खांसी या सर्दी हो, आप ये काढ़ा बनाकर पिएँ और ये काढ़ा आप 1 साल के बच्चे से लेकर 100 साल तक के व्यक्ति को दे सकते हैं। और साथ में मैं आपको ये भी बताने वाली हूँ कि 2 तुलसी के पत्तों से प्रतिरोधक क्षमता यानी कि इम्यूनिटी पावर कैसे बढ़ाएं। इसके लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। सर्दी खांसी का काढ़ा बनाने के लिए मैंने 3 मीडियम साइज के प्याज लिए हैं। प्याज को मैंने छीलकर इसका छिलका अलग कर लिया है और इन्हें क्लीन वाटर से वॉश कर लिया है। और 6 से 7 लहसुन की कली ली है। अब प्याज को हम छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेंगे। अब एक बर्तन में 500 ml यानी कि आधा लीटर पानी लेंगे और पानी को उबाल आने तक गर्म करेंगे। पानी में उबाल आ गया है। अब इसमें कटे हुए प्याज और लहसुन की कलियां डाल देंगे। अब आंच मीडियम रखेंगे और इसे 7 से 8 मिनट तक बॉईल करेंगे। इसे कवर नहीं करना है और अब इसे तब तक बॉईल करना है जब तक कि इसका पानी आधा ना रह जाए, यानी कि 250 ml पानी बचना चाहिए। 8 मिनट हो गए हैं और आप देख रहे हैं कि पानी का कलर भी हल्का सा चेंज हो गया है, क्योंकि इसमें प्याज और लहसुन का फ्लेवर आ गया है। पानी भी आधा बचा है। अब आंच बंद करेंगे और मिश्रण को पूरी तरह से ठंडा होने देंगे। मिश्रण जब पूरी तरह से ठंडा हो जाए तो इसे जूसर जार में ट्रांसफर करेंगे और इसे ग्राइंड करेंगे। अब एक बोल के ऊपर छलनी रखेंगे। छलनी के ऊपर पतला कपड़ा रखेंगे। अब इसमें मिश्रण डालेंगे और इसे छान लेंगे। मिश्रण को हल्के हाथ से प्रेस करते जाएंगे और इसका सारा जूस अच्छी तरह से निकाल लेंगे। इस तरह से ये हमने सारा जूस निकाल लिया है और ये जो बचा हुआ प्याज और लहसुन का पेस्ट है, इसे हमें फेंकना नहीं है। इससे आप सब्जी की ग्रेवी बना सकते हैं। इसे हम फिलहाल के लिए एक तरफ रख देंगे। और अब इस मिश्रण में आधा कप यानी कि 100 ml शहद डालेंगे। अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और ये हमारा आयुर्वेदिक होममेड सिरप तैयार है। और हाँ, बच्चों को 1 चम्मच देना है और बड़े इसे 2 चम्मच ले सकते हैं। ये सिरप सर्दी खांसी का अचूक इलाज है। इसे आप हल्का सा गुनगुना करके इस्तेमाल करेंगे तो ये जल्दी सर्दी खांसी को छूमंतर कर देगा। और इस समय जब सारी दुनिया कोरोना वायरस से डर रही है, तब हमें जरूरत है अपनी और अपने परिवार के सभी सदस्यों की इम्यूनिटी पावर बढ़ाने की। इसके लिए ना तो हमें किसी पावर बूस्टर की जरूरत है, ना किसी ड्रिंक की। इसके लिए बस रोज सुबह 2 पत्तियां तुलसी की 2 मिश्री के साथ चबाना है। इस बात का जरूर ध्यान रखें कि तुलसी की पत्तियों को पहले अच्छी तरह से क्लीन वाटर से वॉश कर लें। इससे प्रतिरोधक क्षमता इतनी बढ़ जाएगी कि कोरोना तो क्या, कोई भी वायरस आपको छू नहीं सकता। दोस्तों, आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं हमारी अगली रेसिपी या टिप्स के साथ।